एक गरीब लकड़हारा रोज जंगल किनारे बैठकर सूखी रोटी खाता था। उसी रास्ते से गुजरती दो अमीर महिलाएं उसका मजाक उड़ाती और हंसकर चली जाती। लकड़हारा चुपचाप आंसू पोंछ लेता। एक दिन एक घायल तोता उसके पास आया। लकड़हारे ने उसे पानी दिया। अगले दिन तोता एक चांदी का बीज लाया। लकड़हारे ने उसे जमीन में बो दिया। रातों रात वहां एक जादुई पेड़ उगा जिस पर खिलौने और मिठाइयां लगी थीं। लकड़हारा अमीर बन गया। कुछ साल बाद वो मर गया। तोता आज भी उसी पेड़ पर रोता है। किसी ने कहानी को साझा नहीं किया।